अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था खांसी का तरीका, देसी टोटका बताया था। खांसी लगी हुई थी तो मुझे रिलेटिव में से खाला ने बताया था, एक दोस्त ने भी बताया था, अमरूद वाला बताया था। वो तरीका किया, उससे फ़र्क पड़ा। अब ये दूसरा टोटका है गुड़ों के साथ, ये भी अब करके देखते हैं, बना के देखते हैं इससे फ़ायदा होता है कि नहीं। वो मेरे खालूद के बच्चों को हुआ था तो उन्होंने मुझे बताया कि ऐसे ये चीज़ तरीका आजमा के देख, उनके बच्चों को ख़त्म हो गया। मैं आपको भी शेयर करूँगा कैसे बनाना है और क्या करना है। सबसे पहले लेंगे हम पानी थोड़ा सा, हाफ चम्मच घी। अगर देसी घी हो जाए तो सबसे बेस्ट है, और अगर डाल्डा मिल जाए तो डाल्डा, और गुड़ आप जितना के खा सकते हैं एक टाइम पे। ये डाल के इसको आग पे पकाना है। ये चूल्हे पे रख दिया पकने के लिए, इसको अच्छी तरह पकने देना। ये गला, छाती बंद होती है, बलगम रेशा सा होता है, सूखा खांसी, सूखी खांसी जैसे कहते हैं वो होती, काली खांसी, उन सब के लिए ये टोटका बेस्ट है। गुड़ का मुझे पहले ही बताया हुआ था पर मैं नहीं किया। अमरूद वाला मैंने किया था, वो मैंने लास्ट वीडियो में शेयर किया था। अब ये दूसरा तरीका है, देखते हैं। ये टोटके देसी है पर बुज़ुर्गों के बताए हुए टोटके हमारे लिए बहुत कारआमद होते हैं। देसी घी मिल जाए तो सबसे बेस्ट है, हाफ चम्मच देसी घी डालना है, और अगर ना मिले तो फिर डाल्डा ही डाल लो। इसको अच्छी तरह पकने देना। खांसी ने बहुत बुरा हाल किया हुआ था, रात को सोने तक नहीं देती थी। पर ये कल अमरूद वाला किया, उससे फ़र्क है। अभी दूसरा टोटका भी आजमाते हैं। ये ऐसे, ये इसको ऐसे पकने देना। हल्की आंच में पकाना है, तेज़ आंच नहीं करनी। अच्छी तरह पकाना है। एक तो गुड़ की चास बनती है, और चास नहीं हमने बनानी, इसको ज़रा बहुत गाढ़ा कर लेना, मोम की तरह। इसको पकने देना। जब आपने देखना ये गाढ़ा हो गया तो इसको उतार के रख देना साइड पे। ये तकरीबन गाढ़ा हो गया, इसको उतार लेते हैं, साइड पे रख देते हैं ठंडा होने के लिए। थोड़ा सा और पका लेने में, फिर रख देते हैं ठंडा होने के लिए। हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये नीम गर्म रह जाएगा फिर उसके बाद अब पी लेंगे। अभी हम इसको ठंडा होने के लिए रखा हुआ है, तो ठंडा होने के बाद फिर पीते हैं। मैं वीडियो दिखाता हूँ, उसके बाद देखेंगे क्या असर होता है। अल्लाह खैर करेगा।